الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والأصل إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما اللهم ربي زدني علما والحقني بالصالحين. اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا. آئے ہوئے سارے مہمانوں کو, بھائیوں کو, بہنوں کو, ماؤں کو, سارے آرگنائزرز کو, بچوں کو, بزرگوں کو, آپ سبھی کو میں اپنا سلام پیش کرتا ہوں. السلام علیکم. میرے استاد عبد الرحیم صاحب نے مجھے ایک چھوٹی سی بات بتائی تھی. انہوں نے کہا کہ جب آپ ایک مجمع میں بیان کر رہے ہیں, پہلے میں ایک بات آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ میں سے کتنے لوگ اردو سمجھتے ہیں؟ ہاتھ اٹھائیں. پیچھے کے لوگوں کو اردو سمجھ نہیں آتی؟ ہمارا بنگلہ خوب حالت ویوستھا خوب خراب. ہم چیشٹا کرو تو عورتوں کو پیچھے اگر اردو سمجھ نہیں آتی تو ہاتھ اٹھائیں. سمجھ آتی ہے تو ہاتھ اٹھائیں. میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ چلی ماشاء اللہ. ابھی میں نے بتایا کہ میرے استاد نے مجھے ایک بات سکھایا اور بہت غور سے سنیں آپ میری بات کو. عبد الرحیم صاحب نے مجھے یہ بات بتایا کہ اگر اللہ نے آپ کو ایک منٹ کا وقت دیا ہے, کتنا وقت دیا؟ ایک منٹ کا وقت دیا ہے اور آپ کے سامنے ہزار لوگ بیٹھے ہیں, کتنے لوگ بیٹھے ہیں؟ ہزار لوگ, تو آپ کے کندھوں پہ صرف ایک منٹ کی ذمہ داری نہیں بلکہ ہزار منٹ کی ذمہ داری ہے. تو اللہ نے مجھے ایک ذمہ داری دے کر یہاں بھیجا ہے اور آپ کے مدد کے بنا میں اس ذمہ داری کو بخوبی نہیں نبھا سکتا. تو اگر آپ میری بات کو دھیان سے سنیں گے تو کوشش کروں گا کہ اللہ کی دی ہوئی ذمہ داری کو میں صحیح سے نبھا پاؤں. تو آپ سے گزارش ہے کہ میں کوئی سیلیبریٹی یا فلم سٹار یا کوئی بہت بڑا رول ماڈل نہیں ہوں کہ آپ مجھے دیکھنے آئے ہیں. میں اللہ کی بات کو لے کر آپ کے بیچ میں آیا ہوں, اللہ کے پیغام کو آپ تک پہنچانے آیا ہوں. بس اتنا آپ سے امید ہے کہ آپ خاموشی کے ساتھ میری بات کو سنیں گے انشاءاللہ. ابھی میں نے قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی سورت کی تلاوت کی, سورہ اسد. صرف تین آیتوں کا یہ سورہ ہے, اس میں صرف تین آیت ہے, مگر بڑے بڑے اللہ والوں نے فرمایا کہ یہ قرآن کا ایک تہائی حصہ ہے. یہ سورہ قرآن کا ایک تہائی حصہ ہے. اور امام شافعی نے فرمایا کہ اگر پوری قرآن نازل نہیں ہوئی ہوتی, پوری قرآن نازل نہیں ہوئی ہوتی اور صرف سورہ اصل نازل ہوا ہوتا تو یہ سورہ کافی تھا امت کی نجات کے لیے اور ہدایت کے لیے. تو یہ ہے سورہ اصل. اب سورہ اصل میں اللہ کہتے ہیں والعصر. اب ایک بات آپ سمجھے, قرآن کی ہر آیت اللہ کی بات ہے. اللہ کی بات کس سے ہے؟ ہم سے ہے, ہم سے ہے. اللہ ہم سے بات کر رہا ہے, اللہ ہم سے بات کر رہا ہے.
तो अगर कभी आपको अल्लाह से बात करना हो, अल्लाह की बात सुननी हो, तो कुरान पढ़े और सोचे कि अल्लाह मुझसे बात कर रहा है, अल्लाह मुझसे बात कर रहा है। तो अल्लाह कुरान में क्या कह रहे हैं, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्ला الذين امنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر। पहली आयत वल असर कि वक्त, अल्लाह वक्त का टाइम का अल्लाह कसम खाते हैं। अल्लाह कहते हैं मैं कसम खाता हूं वक्त की, मैं कसम खाता हूं वक्त की। आप मेरी बात सुन नहीं रहे क्या? अल्लाह क्या कह रहे हैं, मैं कसम खाता हूं वक्त की। अब सवाल यह है कि अल्लाह को कसम खाने की क्या जरूरत पड़ गई? सवाल यह है कि अल्लाह को कसम खाने की क्या जरूरत पड़ गई? अल्लाह ने कुरान में पहला कसम खाया सूरह निसा में और आखिरी कसम सूरह असर में। सवाल यह है कि हम और आप तो कसम खाते हैं यकीन दिलाने के लिए कि तुमने चोरी की नहीं, वल्लाही मैंने चोरी नहीं की। अब अल्लाह कसम खा रहा है, अल्लाह को क्या जरूरत पड़ गई कसम खाने की? तो आप इस बात से समझे कि अल्लाह बताना चाह रहा है कि आगे जो मैं बात करने जा रहा हूं वो कितनी जरूरी बात है कि मैं कसम खा रहा हूं वक्त की। तो सुनिए कि अल्लाह कसम खा रहा है वक्त की, और कसम खा भी रहे अल्लाह तो वक्त की कसम क्यों खा रहे? कुरान में अल्लाह ने बहुत सारी चीजों की कसम खाई और आखिरी कसम कुरान की अल्लाह वक्त की कसम खाते हैं। अल्लाह वक्त की कसम क्यों कर रहे हैं? अल्लाह वक्त की कसम क्यों खा रहे हैं? अल्लाह ये बताना चाह रहे हैं कि ए इंसान, तुम्हारे पास वक्त नहीं बचा है, तुम्हारे पास वक्त नहीं बचा है, वक्त निकल चुका है। तो अल्लाह जब वक्त की कसम खाते हैं, पढ़ने वाला जब पढ़ता है कुरान कहता अल्लाह वक्त की कसम खा रहे हैं, ऐसा क्या बात है कि अल्लाह वक्त की कसम खा रहे हैं? तो आगे बढ़ते हैं, चलो देखते हैं अल्लाह क्या कहते हैं। अल्लाह कहते हैं वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर कि सारा इंसान, सारा जमाना खसारे में है, कि हर इंसान लॉस में है, नुकसान में है, डूब रहा है। अल्लाह मुसलमान नहीं कह रहे हैं, अल्लाह इंसान कह रहे हैं कि सारा इंसान खसारे में है। जब सारा इंसान खसारे में है तो यानी सारा इंसान जहन्नम जाएगा। तो जब इंसान यह आयत पढ़ता है कि सारी इंसानियत खसारे में है और सारी इंसानियत डूब रही है, तो इंसान परेशान हो जाएगा। जिसके अल्लाह से वो मोहब्बत होगी, जो वो कुरान पढ़ेगा और कहेगा अल्लाह मुझसे कह रहे हैं कि सारी इंसानियत खसारे में है, नुकसान में है, डूब रहा है, तो इंसान परेशान हो जाएगा और बोलेगा या अल्लाह अब क्या करें हम? तो अल्लाह अगली आयत में सल्यूशन देता है, अल्लाह बचा लेता है फिर। और उसके बाद अल्लाह चार स्टेप का फॉर्मूला बताते हैं अल्लाह ताला, चार स्टेप। कहते सिर्फ चार काम कर लो, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर और चार नंबर, सिर्फ चार काम कर लो फिर तुम जन्नत में जाओगे इंशाअल्लाह। तो स्टेप बाय स्टेप है। अल्लाह कितने काम बताए हमें? जोर से बोले, कितने काम? चार काम अल्लाह बताए हमें। तो अल्लाह ने पहला बताया सारी इंसानियत खसारे में है, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्लल लजीन आमनू, सिवाय उसके कि जिसने ईमान लाया। तो थोड़ी राहत मिली अल्हम्दुलिल्लाह, राहत मिली कि हम सब ने ईमान लाया, हम सब ने कलिमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हमने पहला स्टेप हम पार कर गए। अब एक सवाल पूछता हूं आपसे कि हम सब कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मगर हम इस कलिमा को अपने जबान पे लाते हैं, हम में से कितने लोग हैं जिनके दिल में यह कलिमा है? ये सवाल पूछता हूं मैं आज आपसे। अगर हम कहते हैं कि एक पिंजरे में शेर है, पिंजरे में शेर है, मुझे डर लग रहा है, मुझे डर लग रहा है, मैं उस पिंजरे में नहीं जाऊंगा, और फिर मैं पिंजरे में चला जाऊं तो लोग क्या कहेंगे? इसके दिल में खौफ नहीं था, इसके दिल में खौफ नहीं था, इसके जबान पे खौफ था,
उसी तरह अगर हम कहते ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह और उसके बाद वो सारे काम करते हैं जिससे अल्लाह ने हमें मना किया है, तो इसका मतलब ये है कि हमारी जबान पे कलीमा है पर दिल में कलीमा नहीं है। तो अब बताइए पहले स्टेप में हम में से कितने लोग पास करते हैं। तो इंशाअल्लाह आज से हम कलीमा सिर्फ जबान पे नहीं बल्कि अपने दिल पर भी लाएंगे इंशाअल्लाह, लाएंगे इंशाअल्लाह। तो पहला स्टेप अल्लाह कहते हैं बचने के लिए, सारे इंसानियत खसारे में है सिवाय उनके जो चार काम करेंगे। कितने काम? चार। पहला क्या? ईमान। पहला क्या? ईमान। तो हम में से कितने ने ईमान लाया? सब ने ईमान लाया। और अभी हमने अहद किया कि इंशाअल्लाह जबान पे नहीं दिल पे ईमान, दिल से ईमान लाएंगे इंशाअल्लाह, लाएंगे इंशाअल्लाह। इल्ला लज़ीना आमनु, जिसने ईमान लाया, वअमिलुस्सालिहात, वअमिलुस्सालिहात, और जिसने अच्छे काम किए। आपने ईमान ले आया, जैसे मैंने कहा आपको भी कि आपने जबान से ईमान लाया, जबान से कलीमा पढ़ा पर अच्छे काम एक भी नहीं किए। आपने जकात नहीं दिए, आपने नमाज नहीं पढ़े, आपने हज नहीं किया, आपने रोजा नहीं रखा, आपने सदका नहीं दिया, आपने किसी की मदद नहीं की, आपने पड़ोसी की मदद नहीं की, आपने लोगों का हक मारा, तो ऐसे ईमान का क्या अल्लाह कहता है? अल्लाह कहता है ऐसा ईमान नहीं चाहिए हमें। ईमान वैसा हो जिस ईमान के साथ हम अच्छे काम करें और अपने जात से दूसरों को फायदा पहुंचाएं। तो दूसरा स्टेप क्या है कि हम अच्छे काम करेंगे। क्या करेंगे? क्या करेंगे? एक अच्छा काम का मैं नसीहत आज आपको देता हूं और मैं चाहता हूं कि आप सब अहद करें कि आज से ये अच्छा काम हम करेंगे। अब वो अच्छा काम ये है कि हम झूठ नहीं बोलेंगे इंशाअल्लाह। झूठ बोलेंगे आज से? ये बहुत बड़ी परेशानी हमारी उम्मत की आज कि हर छोटी बात में हम झूठ बोलते हैं, और हम झूठ इस कदर बोलते हैं कि हमें एहसास भी नहीं कि हम झूठ बोल रहे हैं। हमारे फोन में फोन आया, कॉल आया, फोन बज रहा है, मैंने फोन उठाया, बड़ी भाई कहां है आप? बस दो मिनट में पहुंच रहे हैं, अभी दस मिनट दूर हैं हम क्या कह रहे हैं? बस दो मिनट में पहुंच रहे हैं हम, और हमें लगता है ये झूठ नहीं है, हमें लगता है कि ये झूठ नहीं है, मगर मैं बताऊं कि ये झूठ है। और सहाबा ने अल्लाह के रसूल से पूछा कि अल्लाह के रसूल क्या मुसलमान बुजदिल हो सकता है? क्या मुसलमान बुजदिल हो सकता है?